मेरा नाम यास्मीन खान है और मैं दिल्ली से बिलोंग करती हूँ। बेसिकली इट्स माय फर्स्ट ओपन माइक परफॉर्मेंस, इस तरह पब्लिकली और इस तरह सबके सामने मैं परफॉर्म कर रही हूँ। लिटरली दिस इज ग्लैड टू मीट मी एंड चंदा। शी इज़ लिटरली वेरी मतलब हार्ड वर्किंग कह सकते हैं, और उन्होंने मतलब ऐसे करके सबको एक साथ जोड़ा है। आने वाले वक्त में मेरी दुआ है कि इंशाल्लाह वो कामयाबी पाएँ और ऐसे ही मेहनत करती रहें और हम सबको ऐसे ही बुलाती रहें। तो मैं अपनी पॉलिटिक्स के साथ शुरू करती हूँ। मैं आप सबको बता दूँ कि लिखना मेरा अंदाज़ है, मुझे अच्छा लगता है, मैं शौक़ के लिए भी लिखती हूँ और अकॉर्डिंग टू द सिचुएशंस भी लिखती हूँ। ऐसा है मेरा, मैं बैठे बैठे शायरी लिख देती हूँ, तो कुछ भी अच्छा लग गया तो बस लिख दिया। अगर कहीं कमी हो, खामी हो तो उसको इग्नोर करिएगा प्लीज़, बिकॉज बताया अभी पहली दफ़ा। तो मैं पहले थोड़ा सा प्यार मोहब्बत वाला बता देती हूँ। सभी लिखते हैं, ये ज़रूरी नहीं कि शायरी सिर्फ वो लिखते हैं जो प्यार करते हैं, वो भी लिखते हैं जो नहीं करते, डिपेंड करता है ना। तुझ पे लाजिम है मेरा इंतज़ार करना। दोस्तों अटेंशन प्लीज, तुझ पे लाजिम है मेरा इंतज़ार करना। अलविदा कहना आसान थोड़ी होता है, अलविदा कहना आसान थोड़ी होता है। तू मोहब्बत है, तू मोहब्बत है, वफा है मेरी। तू मोहब्बत है, वफा है मेरी। दिल में रहने वाला हर शख्स मेहमान थोड़ी होता है। दिल में रहने वाला हर शख्स मेहमान थोड़ी होता है। देखो जी, मैं करती हूँ दोस्तों, मैं करती हूँ, बदले में तू भी कर। मैं करती हूँ, बदले में तू भी कर। किसी से प्यार करना, किसी पर एहसान करना थोड़ी होता है। दिल में रहने वाला हर शख्स मेहमान थोड़ी होता है। दिल में रहने वाला हर शख्स मेहमान थोड़ी होता है। तुझसे रिश्ता है दिल का मेरे, तुझसे रिश्ता है दिल का मेरे। तेरे जैसा खूबरू, खूबसूरत, हसीन, जवान, अनजान थोड़ी होता है। दिल में रहने वाला हर शख्स मेहमान थोड़ी होता है। तुझ पे लाजिम है इंतजार करना, तुझ पे लाजिम है इंतजार करना। अलविदा कहना आसान थोड़ी होता है। दिल में रहने वाला हर शख्स मेहमान थोड़ी होता है। तो ये यहाँ खत्म होती है। मैं एक और अर्ज कर देती हूँ। मैं माहौल भारी नहीं करना चाहती, मैंने बहुत अच्छी पोइट्रीज लिखी हैं, ऐसा मुझे लगता है मेरे नज़र से। तो ये लड़कियां बहुत अच्छे से रिलेट कर पाएंगी। मैं चाहती हूँ यहाँ बैठे जितने भी मर्द हजरात हैं वो भी रिलेट करें। तुम दीवानी हो, तुम दीवानी हो। दोस्तों सुनो, तुम दीवानी हो, लिखी हुई कहानी हो। तुम दीवानी हो, लिखी हुई कहानी हो। जज्बात हो किसी के तुम, जज्बात हो किसी के तुम, कोई रुत पुरानी हो। जज्बात हो किसी के तुम, कोई रुत पुरानी हो। तुम दीवानी हो, तुम बचपन हो यास्मीन, तुम बचपन हो। असासा हो बुढ़ापे का, छड़ी समझते हैं बुजुर्ग लोग लेके चलते हैं। तुम बचपन हो, असासा हो बुढ़ापे का, चमकती हुई जवानी। तुम दीवानी हो, तुम दीवानी हो। बहरहाल जी जाओ तुम, बहरहाल जी जाओ तुम अपने माँ बाप की जिंदगानी हो। हंसती हो, हंसती हो, रोती हो, खुशियों से बेगानी हो। तुम दीवानी हो। क्या हो तुम? दीवानी हो। देखो सखी, शेर यही है, गौर से सुनिएगा। वो खेल है ताश के पत्तों का, वो खेल है ताश के पत्तों का। तुम तो राजा की रानी हो, तुम तो राजा की रानी हो। तुम दीवानी हो। क्यों डर जाती हो चट्टानों से, क्यों डर जाती हो चट्टानों से? तुम तो बहता पानी हो। अपने रास्ते खुद बनाएंगे हम भाई। क्यों डर जाती हो चट्टानों से? तुम तो बहता पानी हो। तुम दीवानी हो, लिखी हुई कहानी हो। देखो नजर भर के खुद को, कितनी नूरानी हो। तुम दीवानी हो, तुम दीवानी हो। एक लास्ट है, मैं आप सबकी टेंशन चाहूंगी, प्लीज गौर से सुनिएगा, क्योंकि इसके जो अल्फाज हैं वो उर्दू में हैं ज्यादातर, ठीक है? बेसिकली मैं बेटी हूँ तो
बेटियां क्या करती हैं, खुद से रिलेट करके शायरियां लिख देती हैं, ऐसा मैं मानती हूँ। जो प्यार में होते हैं वो भी लिखते हैं, पर इश्क मोहब्बत एक तरफ, घर वाले और हम एक तरफ। तो मुझे ऐसा लगता है अपने आप को पहले रखो हर चीज से। दिल बरोज निकाह टूट जाएगा, मेरी शायरी का नाम है दिल बरोज निकाह टूट जाएगा। इन द सेंस दिल शादी वाले दिन टूट जाएगा, दिल बरोज निकाह टूट जाएगा, घरोंदा बाप का मेरे मुझसे छूट जाएगा। दिल बरोज निकाह टूट जाएगा, घरोंदा बाप का मेरे मुझसे छूट जाएगा। मेरी माँ मुझ पे नाज करती है, शिल्पी मेरी माँ मुझ पे नाज करती है। उसे छोड़ नए दोस्त बनाऊं तो एतराज करती है, उसे छोड़ नए दोस्त बनाऊं तो एतराज करती है। मेरी कहानियां मेरे बचपन को मैं छोड़ जाऊंगी, मेरी कहानियां मेरे बचपन को मैं छोड़ जाऊंगी। जिससे निकली नहीं कभी उस दहलीज को तोड़ जाऊंगी, जिससे निकली नहीं कभी उस दहलीज को तोड़ जाऊंगी। मेरे ख्याल का मेरे भाई ख्याल करते हैं, मेरे ख्याल का मेरे भाई ख्याल करते हैं। मैं रूठ जाऊं तो मलाल करते हैं, मैं रूठ जाऊं तो मलाल करते हैं। मेरी बहन मेरी खूबसूरती पर मगरूर है, मेरी बहन मेरी खूबसूरती पर मगरूर है। कुछ सालों बाद कहती फिरेगी वो मुझसे कितनी दूर है, कुछ सालों बाद कहती फिरेगी वो मुझसे कितनी दूर है। मैंने सावन गुजारा है अपने घर में, मैंने सावन गुजारा है अपने घर में। बरसातों की बूंदें गिरी है मेरे शहर में, मतलब शादी वाले दिन सब रो रहे हैं। बरसातों की बूंदें गिरी है मेरे शहर में। मेरी तन्हाई अकेली रह जाएगी, मेरी तन्हाई अकेली रह जाएगी, मेरी बुराई अकेली रह जाएगी। मतलब जो मैं अपने घर करती हूँ वो मैं ससुराल में नहीं कर सकती भाई। मेरी तन्हाई अकेली रह जाएगी, मेरी बुराई अकेली रह जाएगी, मेरे साथ मेरे नाज जाएंगे। माँ बाप हमेशा अपनी बेटियों की अच्छाई बताते हैं अगले घर के लिए। मेरे साथ मेरे नाज जाएंगे, मेरे साथ मेरे राज जाएंगे, मेरे साथ मेरे नाज जाएंगे, मेरे साथ मेरे राज जाएंगे। मेरी खुशियों को नया बहाना मिल गया साथी, मेरी खुशियों को नया बहाना मिल गया। मुझे एक और नया ठिकाना मिल गया, मुझे एक और नया ठिकाना मिल गया। जो डाउरी लेते हैं ना उनके लिए है ये। एक राजा मुझे अपने साथ लेकर मेरा घर लूट जाएगा, एक राजा मुझे अपने साथ लेकर मेरा घर लूट जाएगा। अगले घर जाऊंगी, अगले घर जाऊंगी। पहली लाइन से पहली लाइन जोड़नी थी जी। एक राजा मुझे अपने साथ लेकर मेरा घर लूट जाएगा, घरोंदा बाप का मेरे मुझसे छूट जाएगा, घरोंदा बाप का मेरे मुझसे छूट जाएगा। अगले घर जाऊंगी, यही शेर है। अगले घर जाऊंगी अपने नाम की तख्ती लगाऊंगी, बता रही हूँ मैं आप सबको। अगले घर जाऊंगी अपने नाम की तख्ती लगाऊंगी, कहती फिरूंगी ये घर है मेरा, और इस बात पर बड़ी इतराऊंगी, और इस बात पर बड़ी इतराऊंगी। अगले घर जाऊंगी अपने नाम की तख्ती लगाऊंगी, कहती फिरूंगी सबसे ये घर है मेरा, और इस बात पर बड़ी इतराऊंगी। ये जमाना झूठ कहता है स्वाति, मुझे समझ में आ गया है, ये जमाना झूठ कहता है। जानकर सच्चाई लोगों की बड़ी पछताऊंगी। अगले घर जाऊंगी अपने नाम की तख्ती लगाऊंगी, झूठ कहता है जमाना, जानकर बड़ी पछताऊंगी। घरोंदा बाप का मेरे मुझसे छूट जाएगा, एक राजा दहेज लेकर मुझे अपने साथ मेरा घर लूट जाएगा। दिल बरोज निकाह टूट जाएगा, घरोंदा बाप का मेरे मुझसे छूट जाएगा। इंसान की अच्छाइयाँ बुराइयाँ उसके चेतन मन में होती हैं। अगर वो अपने आप को शांत कर ले और चीज़ों को समझना शुरू कर दे तो शायद जो मुश्किलें हैं वो मुश्किलें लगे ही ना। मेरी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं है, मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं बहुत अच्छे घर से नहीं आती, मैं बहुत अच्छे घर से आती हूँ। मेरे माँ बाप बहुत अच्छे हैं, मेरी परवरिश में उन्होंने कोई कमी नहीं करी, हमेशा मेरा ख्याल रखा है, मुझे खूब पढ़ाया लिखाया है। मैं बस आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर कोई आगे बढ़ रहा है, वो आपकी फैमिली में है, आपके रिलेटिव्स में है या आप खुद हैं, तो बस बढ़ते रहिए, क्योंकि दुनिया आपके अंदर कमियां निकालेगी, खूबियां आप खुद ढूंढेंगे। क्या